नमस्ते बच्चों। कक्षा छठी, विषय हिंदी। किताब का नाम है वसंत। आज हम ले रहे हैं पहली कविता जिसका नाम है वह चिड़िया जो, और कवि का नाम है केदारनाथ अग्रवाल। तो चलिए कविता गाते हैं। आप भी मेरे साथ कविता गाइए। वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोल कर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। पसंद आई कविता? आप सभी ने भी गाई है मेरे साथ। अच्छी है ना? चलिए देखते हैं, जानते हैं कवि के बारे में। कवि का नाम है केदारनाथ अग्रवाल। इनका जीवन परिचय हम देख लेते हैं। हिंदी भाषा के महान लेखक केदारनाथ अग्रवाल का जन्म 1 अप्रैल 1911 को हुआ था। इनका जन्म स्थान ग्राम कामासी, जिला बौंदा, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं, इनकी प्रमुख कृतियाँ युग की गंगा, फूल नहीं रंग बोलते हैं, पंख और पतवार गुल मेहंदी, है मेरी तुम, बोले बोल अबोल, जमुन जल तुम है। यह इनकी प्रमुख रचनाएं। तथा इनके पुरस्कार के बारे में देखिए। साहित्य अकादमी पुरस्कार सहित अनेक प्रतिष्ठित सम्मान और पुरस्कार से सम्मानित इन्हें किया गया था। इनकी मृत्यु 22 जून 2000 को इन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया, मगर इनकी महान रचनाएं हमेशा हमारे बीच अमर रहेगी। तो चलिए जानते हैं अब कविता के बारे में। पहली पंक्ति है यहाँ पर, वह चिड़िया जो चोंच मार कर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। यहाँ देखिए, कवि कहते हैं कि एक चिड़िया है जो उनके मन में ग्रहित है। वह चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने, यहाँ स्क्रीन पर मैं आपको चित्र बता रही हूँ, आप देखिए। जुंडी का मतलब होता है जौ और बाजरे की बालियाँ। जो अन्न होता है बाजरी तथा जौ का, उसके दाने जो अधपके होते हैं वह मीठे, वह खा लेती हैं। ठीक है। दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से यानी आनंद से पूरा स्वाद लेकर, संतोषी यानी आनंदित, जिसे थोड़ा मिलने पर भी प्रसन्न रहते हैं ना, उसे कहते हैं संतोषी। अन्न यानी अनाज। तो इस तरह से रुचि से रस से खा लेती हैं वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि जो यह चिड़िया है नीले पंखों वाली, यह बहुत ही खुश है और जो संतुष्ट है, थोड़े भी अन्न के दाने मिलने पर भी उसका मन भरता है और वह नीले पंखों वाली है और उसे अन्न से बहुत प्यार है। चलिए देखते हैं आगे की पंक्ति। वह चिड़िया जो बूढ़े कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर, देखिए यहाँ पर, वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा के खातिर रस उंडेल कर गा लेती है। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया
नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। यहाँ पर बताया गया है कि जो चिड़िया है वह कंठ खोलकर, कंठ यानी गला, बूढ़े वन बाबा, यहाँ पर यह जो बूढ़े वन बाबा शब्द है यह जंगल को संबोधित करते हुए कहा गया है। और ऐसे भी जो बूढ़े बाबा हम कहते हैं यह शब्द सामान्यतः वृद्धों के लिए संबोधित किया जाता है, इसलिए यहाँ पर जंगल को बूढ़े वन बाबा कहा गया है। वन यानी जंगल, बूढ़े वन बाबा की खातिर यानी उनके लिए, जंगल के लिए। यहाँ चित्र में मैं आपको बता रही हूँ, देखिए किस तरह से जंगल के लिए वह चिड़िया रस उंडेल कर गा लेती हैं। देखिए जो चिड़िया है वह गाती है, उसका गीत मधुर लगता है, सुनने में बहुत ही आनंदित हमें प्रतीत होता है। इसी तरह से जो बूढ़ा वन है यानी जंगल है, जंगल में यह दिल खोलकर गा लेती है। यहाँ पर रस उंडेल कर मतलब पूरी तरह मगन होकर। मुँह बोली यहाँ दिया हुआ है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया। हम ऐसे भी अक्सर कहते हैं रिश्तों के बारे में, मुँह बोला भाई, मुँह बोली बहन। मुँह बोली का मतलब है एक आत्मीय रिश्ता। उसी तरह से यहाँ पर कवि ने उस चिड़िया को मुँह बोली यह नाम दिया हुआ है, जो कवि के मन की चिड़िया है। छोटी मुँह बोली चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। विजन यानी क्या? एकांत जगह। विजन जिसे एकांत जगह कहते हैं, उससे चिड़िया को बहुत प्यार है। चलिए देखते हैं आगे की कविता की पंक्तियाँ। वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्बीली चिड़िया, नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। देखिए यहाँ पर जो चिड़िया है वह चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, दिल यानी हृदय, और टटोल कर इसका मतलब है गहराई से पता लगाकर। यानी जो पानी है नदी का या फिर जो बड़ी नदियाँ होती है ना, वहाँ पर वह चिड़िया आसानी से चढ़ जाती है और देखती है पानी की गहराई कितनी है, फिर भी वह आसानी से उस पानी के जल का मोती ले जाती है। देखिए चिड़ियों का जीवन स्वतंत्र होता है, आज़ाद होता है, और इसी आज़ादी में रहने को उन्हें अच्छा लगता है। जो नदी का बहता जल का पानी है, ऐसा जल का मोती कहा गया है। यहाँ पर मोती का मतलब है पानी, पानी की बूंदें। जल का मोती ले जाती है। यह जो चिड़िया है यह नदी की जो पानी है वह पानी पीने के लिए वहाँ पर आ जाती है। वह छोटी गर्बीली चिड़िया, गर्बीली का मतलब है स्वाभिमानी, गर्व से युक्त। ऐसी चिड़िया नीले पंखों वाली, मुझे नदी से बहुत प्यार है। देखिए अक्सर जो चिड़िया होते हैं वह नदी के किनारे दिखाई देते हैं, क्योंकि बहता हुआ स्वच्छ जल उन्हें अच्छा लगता है। वे थोड़े ही किसी बर्तन में भरा हुआ पानी देखेंगे, नहीं, जल, बहता जल जो नदी का है वह उन्हें अच्छा लगता है। इसलिए यहाँ पर कवि कहते हैं कि यह चिड़िया को नदी से बहुत प्यार है। यहाँ पर यह इस कविता का पूरा स्पष्टीकरण मैंने किया हुआ है। देखिए एक बार फिर से मैं सारांश में बता रही हूँ कि कवि ने बताया है कि जो चिड़िया है उसके स्वभाव के बारे में। वह नीले पंखों वाली एक छोटी चिड़िया है, वह संतोषी है,
अन्न से बहुत प्यार करती है। देखिए चिड़िया खेत के जो अनाज है, जौ बाजरा या फिर कोई फसल के जो अनाज के दाने होते हैं अध पके हो फिर भी वे प्यार से खा लेती है और उसे अन्न से बहुत प्यार है। वह अपनेपन के साथ कंठ खोलकर पुराने घने वन में बेरोक गाती है। देखिए चिड़िया जब गाती है तो उसके सुमधुर आवाज़ से जंगल वन खुश होता है और पर्यावरण बहुत ही सुंदर और आकर्षित प्रतीत होता है। तो इसलिए यहाँ पर कहा गया है कि जो चिड़िया है वह वन में घने वन में बेरोक गाती है। कोई उसे कहेगा कि यहाँ पर मत गाओ, क्यों गा रही हो। इस तरह से यहाँ पर जो चिड़िया कहती है कि बेरोक गाओ, यानी जितना चाहे उतना गा सकती है। आगे देखिए मुँह बोली है। यहाँ पर कवि कहता है मुँह बोली, यानी कवि के मन में जो इस चिड़िया के बारे में एक विश्वास, एक नाता जुड़ा हुआ है, वह कवि कह रहा है एकांत में भी उमंग से रहती है। देखिए एकांत, पंछी अकेले भी हो तो भी एकांत से उड़ते हैं, वे किसी से डरते नहीं हैं। वह उफनती नदी के विषय में जानकर भी जल की मोती सी बूंदों को चोंच में भर लाती है। चिड़िया किस तरह से पानी पीती है? चोंच से ही है ना, उन्हें थोड़ी ना हाथ है। तो कवि कहते हैं कि वह उफनती नदी के विषय में जानकर भी जल की मोती सी बूंदों को चोंच में भर लाती है। उसे स्वयं पर गर्व है। चिड़िया को स्वयं पर गर्व है, वह स्वाभिमानी है, वह स्वतंत्र है। अनाज की खोज खुद करती है, पर्यावरण से मीठा जल, शुद्ध जल खुद खोजती है और स्वाभिमानी से रहती है। वह साहसी है और उसे नदी से लगाव है। चिड़िया को नदी से लगाव होना ही चाहिए, क्योंकि नदी के नज़दीक जो पेड़ पौधे होते हैं, जो नदी के पानी से बड़े हुए होते हैं और उन पर उनके घोंसले होते हैं, वहाँ पर चिड़िया रहती हैं। उन पेड़ों से बने हुए मीठे फल चिड़िया खा लेती हैं और नदी का स्वच्छ जल भी पी लेती हैं। कवि ने अपने भीतर की भी यह जो कल्पित चिड़िया के माध्यम से मनुष्य के महत्वपूर्ण गुणों को उजागर करने का प्रयास यहाँ पर किया है। तो इस तरह हमने आज वह चिड़िया जो यह कविता तथा उसका स्पष्टीकरण जान लिया है। आप सभी को यह समझ में आया होगा। धन्यवाद।